एक बहुत ट्रेंड हो गया है कि मैं ये वाला टी पीता हूँ, वो वाला माचा है, 10 काइंड्स ऑफ दिस टी दैट टी, एंटीऑक्सीडेंट रिच बोल के बेचते हैं। तो होता क्या एंटीऑक्सीडेंट्स का रोल एग्जैक्टली? टू रिपेयर योर डैमेज ब्लड सेल्स, मेक न्यू फ्रेश सेल्स। आपकी स्किन जैसे दिखनी चाहिए ग्लोइंग, जब तक आप अपने बॉडी में अच्छे वाले एंटीऑक्सीडेंट्स नहीं लोगे, इट वोंट रिपेयर योर ओल्ड सेल्स। व्हाट आर द हेल्दी ऑप्शंस एंटीऑक्सीडेंट्स के लिए? ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स, पालक, मेथी, ब्रोकली, then your blueberries, any berries but blueberries majorly, oranges, आंवला, लेमन, हल्दी, रॉ हल्दी जो आती है, जिंजर,